नमस्कार दोस्तों, क्या आपका पार्टनर भी रात को सोते समय जोर जोर से खर्राटे लेता है? क्या खर्राटों की आवाज आपकी नींद और चैन दोनों छीन लेती है? अगर हाँ, तो परेशान ना हो, क्योंकि आप पार्टनर की इस समस्या को आसानी से देसी नुस्खे के जरिए दूर कर सकते हैं। चलिए आज हम आपको बताते हैं खर्राटों से छुटकारा दिलाने वाले देसी टिप्स, जिन्हें अपनाकर आप चैन की नींद लेने के साथ साथ पार्टनर को वो भी बुरी आदत से बचाकर रख सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि खर्राटों की समस्या क्यों होती है। दोस्तों, सोते समय गले का पिछला हिस्सा थोड़ा संकरा हो जाता है। दरअसल जब ऑक्सीजन संकरी जगह से अंदर जाती है तो आसपास के टिश्यू वाइब्रेट होने लगते हैं, जिससे अजीब सी आवाज नाक से निकलने लगती है, जिन्हें खर्राटे कहते हैं। खर्राटे आने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे नाक में खराबी, एलर्जी, नाक की सूजन, जीभ मोटी होना, अधिक धूम्रपान करना या नशीले पदार्थों का सेवन करना भी इसका कारण हो सकता है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं खर्राटे रोकने के देसी नुस्खों के बारे में। नंबर 1, पुदीने का तेल। खर्राटे रोकने के लिए भी पुदीना काफी फायदेमंद साबित होता है। रोज सोने से पहले पानी में पुदीने के तेल की कुछ बूंदें डालकर गरारे करें। इससे नाक के छिद्रों की सूजन कम होगी और सांस लेने में आसानी रहेगी। आप चाहे तो नाक के आसपास पुदीने का तेल लगाकर भी सो सकते हैं, इससे भी इतना ही फायदा मिलेगा। नंबर 2, जैतून का तेल। जैतून तेल में कई ऐसे तत्व मौजूद होते हैं जो सांस लेने में आसानी करते हैं। अगर आप खर्राटों से परेशान हैं तो रात को सोने से पहले जैतून के तेल में शहद मिलाकर खाएं। इससे सांस लेने में आसानी होगी और खर्राटों की समस्या दूर होगी। आप चाहे तो रोज रात को गुनगुने पानी में शहद मिलाकर भी पी सकते हैं। नंबर 3, देसी घी। खर्राटे रोकने के लिए घी एक कारगर नुस्खा है। रोज रात को सोने से पहले घी को गुनगुना गर्म करें और ड्रॉपर की मदद से इसकी 1 से 2 बूंदें नाक में डालें। ऐसा करने से सांस लेने में आसानी होगी और पार्टनर आपके खर्राटों की आवाज से बचा रहेगा। अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते तो हल्दी वाला दूध पीकर सोएं, इससे भी काफी फायदा नजर आएगा। नंबर 4, इलायची। इलायची या उसका पाउडर भी खर्राटों की समस्या से निजात दिलाने में काफी कारगर है। अगर आप हर कोशिश करके देख चुके हैं तो इस बार ये नुस्खा ट्राई करके देखें। रोज सोने से पहले गुनगुने पानी में इलायची या इसका पाउडर मिलाकर पिएं। ऐसा करने से खर्राटे की समस्या दूर हो सकती है। नंबर 5, लहसुन। लहसुन भी अच्छी और चैन की नींद दिलाने में आपकी मदद कर सकता है। लहसुन में हीलिंग क्वालिटीज होती है जो ब्लॉकेज साफ करने के साथ सांस लेने में भी मदद करता है। खर्राटों को रोकने के लिए लहसुन की 2 से 4 कलियां लेकर सरसों को तेल में डालकर गर्म करें। फिर सोने से पहले इस तेल से छाती की मालिश करें। नंबर 6, नमक वाला पानी। गले या सांस नली में सूजन के कारण सांस लेने में परेशानी होती है, जिस वजह से नाक से अजीब आवाजें आने लगती है। ऐसे में रात को सोने से पहले गर्म पानी से गरारे करें, जिससे सूजन ठीक होगी और खर्राटों की समस्या से राहत मिलेगी। नंबर 7, भरपूर पानी पिएं। शरीर में पानी की कमी होने पर भी खर्राटे की समस्या होने लगती है। जब शरीर में पानी की मात्रा कम होती है तो नाक के रास्ते में नमी सूख जाती है। ऐसे में साइनस हवा की गति को श्वास तंत्र में पहुंचने के बीच में सहयोग नहीं कर पाता और सांस लेने में प्रॉब्लम होने लगती है। ऐसे में खर्राटों की समस्या से निजात पाने के लिए दिन भर भरपूर पानी पिए। तो दोस्तों, ये थी आज की खास जानकारी। आपको कैसी लगी कमेंट कर जरूर बताएं। साथ ही हमारी नई वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।